दिसंबर शुरू होने के साथ ही प्रदेश भर में सर्दी का असर बढ़ने लगा है। अक्सर हमने देखा है कि सर्दी में सबसे ज्यादा लोग सर्दी, जुकाम और खांसी से परेशान रहते हैं। इस दौरान आप बहुत सी दवाइयां भी ले लेते हैं, लेकिन कुछ घरेलू नुस्खे भी हैं जिनसे आप अपनी सर्दी, जुकाम और खांसी से निजात पा सकते हैं। आयुर्वेद डॉक्टर अखिलेश चेतीवाला ने बताया कि अगर सुबह चाय पीने के दौरान कुछ चीजें चाय में मिलाकर पी जाए तो इस परेशानी को दूर किया जा सकता है। डॉक्टर चेतीवाल ने बताया कि चाय में अदरक, काली मिर्च, लौंग और तुलसी के पत्ते मिलाकर पी जाए तो सर्दी, जुकाम और खांसी में काफी आराम मिलता है। अदरक, सर्दियों में अगर आप रोज अदरक का सेवन करते हैं तो ये आपको सर्दी, खांसी, जुकाम और गले के दर्द जैसी आम समस्याओं से राहत दिलाता है। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो शरीर के वायुमार्ग को साफ रखने में मदद करते हैं। साथ ही इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी भी होती है जो इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। काली मिर्च, आमतौर पर रसोई में खाने का स्वाद बढ़ाने और मसालों के रूप में इस्तेमाल होने वाली काली मिर्च खाने के कई फायदे हैं। काली मिर्च में भी एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। इसके साथ ही इसमें विटामिन सी भी होता है। इन गुणों में इम्यूनिटी का बूस्ट मिलता है और शरीर से सर्दी और खांसी की समस्या दूर रहती है। लौंग, लौंग में प्रोटीन, आयरन, कार्बोहाइड्रेट्स, कैल्शियम और सोडियम एसिड भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। लौंग में फिनॉल कंपाउंड होते हैं जो इन्फेक्शन से लड़ने के साथ ही शरीर में प्रवेश करने वाले सर्दी और खांसी के बैक्टीरिया को भी खत्म करने में मदद करते हैं। तुलसी, तुलसी को आयुर्वेद में सर्व रोग हरने वाला बताया गया है। तुलसी का उपयोग आयुर्वेद में हजारों वर्षों से होता आ रहा है। शरीर को बैक्टीरिया, इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करने में तुलसी बहुत मदद करती है। इसमें मौजूद औषधीय गुण शरीर की इम्यूनिटी को भी बढ़ाते हैं, जिसमें सर्दी और खांसी को दूर रखने में मदद मिलती है।